हेलो स्टूडेंट्स, आज हम मिडिल स्कूल बिरसिंहपुर क्लास 6 ए के क्लास में उपस्थित हैं। इस क्लास में एक ऐसे बच्चे हैं जो अपनी प्रतिभा के मुहताज नहीं हैं। उनमें अजीब सी प्रतिभा हम देखें, सुनकर बहुत प्रसन्नता हुई कि हमारे गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों में भी इतनी प्रसन्नता है, टैलेंट है। तो आइए इनकी प्रतिभा को देखते हैं। तो स्टूडेंट्स, आप सबसे पहले किसकी आवाज़ निकालना चाहेंगे? हाँ, तो बोलिए। कुत्ता की आवाज़ जोर से बोलेंगे। कुत्ता। बहुत बहुत धन्यवाद आपको। नेक्स्ट किसकी आवाज़ निकालना चाहेंगे? बिल्ली का। चलिए सुनाइए बिल्ली की आवाज़। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत। नेक्स्ट किसकी आवाज़ निकालना चाहेंगे? बकरी का। बकरी की आवाज़ आप सुनिए। बहुत अच्छी प्रस्तुति। अब नेक्स्ट आवाज़ को हम सुनना पसंद करेंगे। किसकी आवाज़ सुनाएंगे? कोयल। कोयल की आवाज़ सुनिए। बहुत बहुत धन्यवाद। आपने देखा, एक मिडिल स्कूल बिरसिंहपुर कल्याणपुर के बच्चे हैं जिनका नाम क्या है? अमित कुमार। अमित कुमार है। ये क्लास 6A के स्टूडेंट हैं। इनमें अजीब सी प्रतिभा है और भगवान से प्रार्थना करेंगे कि आप ऐसे बहुत से पक्षियों और जानवरों का आवाज़ निकालें और हमारे गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे को इससे सीख लेनी चाहिए और हमें आगे बढ़ने का हमेशा प्रयत्न करना चाहिए। आपको भगवान बहुत ऊंचाइयों तक ले जाए, हमारी यही शुभकामना है। बहुत बहुत धन्यवाद।